Namah Shiva. ताजदारे हरम ओ निगाहे करम ताजदारे हरम ओ निगाहे करम हम गरीबों के दिन भी सवर जाएंगे हामिए बेकसान क्या कहेगा जहां हामिए बेकसान क्या कहेगा जहां आपके दर से खाली अगर जाएंगे ताजदारे हरम ताजदारे हरम कोई अपना रुक जाओ इसे बेकार मत बहाओ जल है तो कल है पानी कुदरत का अनमोल उपहार है इसे बेकार न जाने दें मैं तुम्हें पानी की कहानी सुनाता हूँ एक गांव में दो अनाथ बच्चे रहते थे उन दोनों बहन भाई में बहुत प्यार था कितने सारे घड़े बना दिए अरे भैया तैने तो कमाल कर दिया मैं तेरे टीका लगा देती हूँ जिससे तुझे नजर ना लगे अरे बहना कुछ नहीं हुआ भूख लग रही है मुझे चला खाना खाते हैं अरे उल्लू बना दिया उल्लू बनाया बड़ा मजा लो भैया हाथ धो लो मेरी बहन आके मिट्टी लग गई खाना लिया अरे
बहन प्याज नहीं है क्या? अभी लेकर आई भाई। जिससे मेरी बहन की आंखों में आंसू आए वो चीज़ मैं कभी नहीं खाऊंगा। मैं प्रतिज्ञा लेता हूँ कि प्याज मैं आज से कभी नहीं खाऊंगा। ले बहन तू खाना खा। बहना, अरे कहाँ है? आई भैया, इमरती लाए हो? हाँ बहना, मैं तेरे लिए मेले से इमरती लाया हूँ। बहना मिट्टी और पानी लेने चलते हैं। हाँ भैया चलते हैं। लेने अंदर रख दे। भैया अगर ये नदी ना होती तो हम पानी कहाँ से भरते? हमारा कुआं तो नहीं है। अरे बहना हम गरीब हैं, हम कुआं कहाँ बना सकते हैं? और पगली तू भी कैसी बात करती है। नफरत की दुनिया को छोड़ के प्यार की दुनिया में खुश रहना मेरे यार, खुश रहना मेरे यार। हर पल सांस से बनता है एहसास, और एहसास से बनता है विश्वास, और विश्वास से बनते हैं रिश्ते, और रिश्तों से बनता है कोई खास, और वो तू है गोरे। रिश्ता यहां होना चाहिए, शब्दों में नहीं, नाराजगी भौंकने में होनी चाहिए, दिल में नहीं। बाबा राम राम, बाबा राम राम, राम, राम। जीते रहो बने रहो। सब गांव वाले आपको पगला फकीर क्यों कहते हैं? जितना एक पागल आदमी बुद्धिमानी भरे उत्तर से नहीं सीख सकता, उतना ही एक बुद्धिमान आदमी पागलपन भरे प्रश्न से सीख सकता है। जी बाबा। जाओ, ऊपर वाला तुमसे कोई बहुत बड़ा काम कराना चाहता है। मेरा और ऊपर वाले का आशीर्वाद तुम्हारे साथ है। जीवन की लड़ाई में हमेशा ताकतवर नहीं जीतता, जीतता वो है जो जीतने की सोचता है। जाओ जाओ। राम राम बाबा, राम राम बाबा। जीते रहो, जाओ। पानी, पानी क्या हुआ मेरे भाई?
भाई को? क्या हुआ? क्या हुआ मेरे भाई को? पानी। क्या हुआ? पानी। तुझे शर्म नहीं आई हमारे कुएं पे पैर रख के बेव कर दिया? तुझे पता नहीं तू अछूत है? ताई ताई मेरा भाई प्यास के मारे तड़प रहा है, इसलिए मैंने यहाँ से पानी भर लिया है। मुझे माफ कर दो, मैं आपके हाथ जोड़ती हूँ, मैं आपके पैर पड़ती हूँ। चौधरी साहब राम राम। राम राम। बनमारी की बहन ने आज तुम्हारे कुएं के ऊपर पैर रख के बेव कर दिया। क्या उसकी ये मजाल जो चौधरी रूमा सिंह के कुएं पर अपना पैर रखने की हिम्मत करे, हम उसकी टांगे कटवा देंगे। जाओ और उसे उठाकर यहाँ लेकर आओ। जी हुकुम। चौधरी साहब, इन छोटे लोगों ने तो सिर पे पैर रखना शुरू कर दिया। आप बेफिक्र रहो, हम सब देख लेंगे। पानी। भैया, भैया, मैं पानी ले आई। भैया, भैया। हमारे खानदान के ऊपर अपना पैर रखने की? चौधरी साहब, मेरा भाई प्यास से मर रहा था, इसलिए मैंने आपके कुएं से पानी भर लिया। अगर किसी प्यासे को पानी पिलाना गुनाह है तो मुझे सजा दो, मुझे सजा दो। बहुत जुबान चल रही है तेरी। तुम जैसे लोगों के मरने या जिंदा रहने पर दुनिया को कोई फर्क नहीं पड़ता। जैसे बरसात आने पर तुम जैसे कीड़े मकोड़े पैदा होते हैं और मर जाते हैं। फर्क पड़ता है चौधरी, फर्क पड़ता है। जब ऐसे बच्चे किसी गरीब के घर जन्म लेते हैं तो इतिहास लिखा जाता है। जब तुम जैसे लोग मरते हैं तो भगवान भी खुश होता है। एक मकोड़ा अपने ही गुनाहों के जाल में लिपट कर मर गया। तुम सब मरोगे, तुम सब मरोगे। पगला फकीर, तेरी हिम्मत कैसे हुई हमारे सामने ऊंची आवाज में बात करने की?
भाड़िया, इसे उठाकर गांव से बाहर फेंक दो। भागे इस लड़की ने जो गुनाह किया है इसके लिए हम इन दोनों बहन भाइयों का हुक्का पानी बंद करते हैं। जिसने भी इसकी मदद की उसका जन्म बच्चा कोल्लू में पिलवा देंगे और अभी इसी वक्त इस लड़की को 10 लठ मारे जाएं। रुक जाओ चौधरी साहब, मुझे सजा दो। कुएं का पानी तो मैंने पिया है, इसमें मेरी बहन का कोई कसूर नहीं है। ओहो, तो वो पानी तूने पिया था, इसकी सजा तुझे भी मिलेगी। हरिया शंभो, इसके दोनों हाथ खाट के पाए के नीचे रखकर इसके 10 लठ मारो और इसकी बहन के भी 10 लठ मारो। चलो। नहीं चौधरी साहब, बहन के हिस्से के लठ भी मुझे ही मार लो। अच्छा तो ये बात है, इसे इतने लठ मारो कि ये बहन भाई का प्यार यहीं पर दम तोड़ जाए। जब तक मारते रहो जब तक ये बेहोश ना हो जाए। इसके पैरों में घोड़े की नाक रोक दे। मेरे बहन को दरिया,
काम चल रहा है। बेटा तुमने कुछ खाया नहीं है क्या? तुम्हारे पानी लग गया। लो बेटा ये चने खाओ। बेटा घबराओ मत, तुम्हारी मेहनत एक दिन जरूर रंग लाएगी। जैसे रेस में दौड़ने वाले घोड़े को पता भी नहीं होता कि जीत क्या चीज है, वो तो अपने मालिक की दी हुई तकलीफ की वजह से भागता है। तेरा मालिक तुझे जिताने के लिए तकलीफ दे रहा है। तू मत घबरा, तू एक दिन जरूर जीतेगा, तू एक दिन जरूर जीतेगा, तू एक दिन जरूर जीतेगा। रूपा चौधरी का अत्याचार इतना बढ़ने लगा कि वो अपने बिरादरी भाइयों से ही लगान लेने लगा और लगान ना देने पर उनकी जमीन, उनके डोर डंगर पर कब्जा करने लगा। अगर उसका मन इससे भी नहीं भरता तो वो उनकी औरतों और लड़कियों से बेगार कराता। उधर बनवारी, तेरी मस्ती ये नजर से बना चिश्ती मैं कदा है। आपने नवादा, उसे प्यार मिटा
नक्शे कदम पे तेरे ख्वाजा जी नक्शे कदम पे तेरे नक्शे कदम पे तेरे ये गुलाम चल रहा चौधरी साहब राम राम। चौधरी साहब यहाँ आने का कष्ट कैसे करा, खबर भिजवा देते हम ही हवेली पे आ जाते आपकी पे। तेरे आने की जरूरत नहीं है, तेरे आने का टाइम खत्म हो गया, अब तो इन खेतों पर हमें ही आना पड़ेगा। आज से ये सब खेत हमारे हैं। नहीं चौधरी साहब ऐसा जुलम मत ना करो, हमारे तो बच्चे भूखे मर जाएंगे। तो भैया भूखे मरेंगे तो हम क्या करें, हमने तो कर्जा दिया है, लौटाना तो पड़ेगा। हरिया शंभो इन बागों के सारे अमरूद तोड़कर मंडी पहुंचा दो, क्योंकि हम रूपा चौधरी हैं, रूपा चौधरी। तो सुनो, तुम चौधरी हो तो हम इसी गांव के हैं, आज से तुम्हें हम अपना चौधरी नहीं मानते। तुम्हें चौधरी हमने ही तो बनाया था बड़ा भाई समझकर, तुमने हमारे ही बच्चों के मुंह से निवाला छीन लिया। बहुत जुबान चल रही है तेरी, अरिया इसकी जुबान खींच कर हमारे पैरों की जूती बनवा दो। चौधरी ये लड़ाई रुकवा दो, मैं तुम्हारे हाथ जोड़ता हूँ। पगला फकीर निकल गए ना तुम्हारी सारी हाकड़ी। चौधरी साहब ये लड़ाई रुकवा दो, जन कितने बच्चे अनाथ हो जाएंगे और कितनी औरतें विधवा हो जाएंगी। ये लड़ाई रुकवा दो, ये लड़ाई रुकवा दो, मैं तुम्हारे हाथ जोड़ता हूँ, तुम्हारे पैर पड़ता हूँ। पगला फकीर। चौधरी तूने एक मस्त फकीर को लात मारी है, तेरा सर्वनाश हो जाएगा। पगला मैं तेरे जान से मार दूंगा। गांव वालों बुराई नहीं बुराई पैदा करने वाले को मारो। छोड़ दे मुझे, छोड़ दे मुझे पगला, छोड़ दे मुझे। पगला फकीर जी मुझे माफ कर दो, अब मैं किसी को तंग नहीं करूंगा, मुझे माफ कर दो। रुक जाओ, सजा देना उस ऊपर वाले का काम है, हमारा नहीं, इसे इसके हाल पे छोड़ दो। किस्मत का तूने मुझको सिकंदर बना दिया, करम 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 तेरा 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 करम करम। चमका दिए है तूने मुकद्दर के सितारे, बहना बहना कहाँ हो बहना? भैया मैं यहाँ हूँ।
आज रक्षाबंधन है, आओ मैं तुम्हारे राखी बांधूं। तुम कहाँ चले गए थे? बहना मैं तेरे लिए रक्षाबंधन का उपहार लेने गया था। कहाँ है उपहार? चल मेरे साथ, वहीं जाके दिखाता हूँ। बहन ये रहा तेरा उपहार। कुआ? भैया ये मेरा कुआ है। हाँ बहना, ये तेरा ही कुआ है। अब तू यहाँ से खूब पानी भरना, और अब ना तुझे काले डावरे पे पानी लेने नहीं जाना पड़ेगा। राखी के दिन तूने मुझे ये उपहार देकर खुश कर दिया। ये मेरा कुआ है, ना कि किसी चौधरी का। नहीं बहना, ऐसे नहीं कहते। कुआ, बावड़ी, नदी और तालाब सभी के होते हैं। ये तो ऊपर वाले की देन है। खुश रहो मेरे बच्चों, तुमने एक इतिहास लिख दिया। जब तक ये दुनिया रहेगी, इस कुएं के साथ तेरा नाम भी अमर रहेगा। ये कुआ तेरे नाम से जाना जाएगा, बनवारी वाला कुआ। बनवारी वाला कुआ? आज मैं बहुत खुश हूँ। लो बाबा पानी पियो। अच्छा बच्चा, जीते रहो बच्चा, बहुत तरक्की करो, बहुत आगे जाओगे, बहुत आगे जाओगे। बहना ने भाई की कलाई से प्यार बांधा है, प्यार के दो तार से संसार बांधा है। रेशम की डोरी से, रेशम की डोरी से संसार बांधा है। ओ, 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 बहना ने भाई की कलाई से प्यार बांधा है, प्यार के दो तार से संसार बांधा है। ओ, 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 बहना ने भाई की कलाई से प्यार बांधा है, प्यार के दो तार से संसार बांधा है। जिसे अब तक न समझे वो कहानी हूँ मैं, मुझे बर्बाद मत करो, पानी हूँ मैं।